रानी एक खूबसूरत बर्फानी इलाके में खुशहाल जिंदगी एंजॉय कर रही थी। एक दिन अचानक कुछ हरामी किस्म के बंदर रानी के घोंसले को तोड़ देते हैं। रानी फौरान अपने दोस्त गुलो को कॉल करती है और सारी कंडीशन बताती है। गुलो एक बड़े डंडे के साथ आता है और रानी को सहारा देता है। बंदर भागने लग जाते हैं और गुलो अपने डंडे के साथ उनकी अच्छी खासी पिटाई करता है। फिर गुलो अपनी दोस्त रानी को घोंसला गिफ्ट करता है। आखिर में रानी बहुत उदास होने लग जाती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।